हेलो गाइस, आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि जो हमारा आईफोन 16 प्लस फ़ोन की सेटिंग्स पे जाकर आप कैसे अपने फ़ोन में क्लॉक अलार्म को कैसे ऑफ़ कर सकते हैं और कैसे क्लॉक अलार्म को बंद कर सकते हैं अपने आईफोन 16 प्लस फ़ोन में। तो आज हम बताने वाले हैं कि क्लॉक अलार्म कैसे सेट करें। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। आइकन शो हो रहे हैं, तो सिंपली आपको क्लॉक आइकन्स पे जाना है। क्लॉक आइकन्स ओपन हो जाएगा, कुछ इस तरीके से ऑप्शंस आ जाते हैं। तो आपको अलार्म ऑप्शंस पे जाना है, अलार्म ऑफ़ करना है तो इस तरीके से कर देना है, तो अलार्म ऑफ़ हो जाएगा। या फिर आप अलार्म को डिलीट करके हटाना चाहें तो हटा भी आप सकते हैं। तो इस तरीके से क्लॉक अलार्म को आप बंद कर सकते हैं, ऑफ़ कर सकते हैं। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।